अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या आपको बार बार बदबूदार डकार आते हैं तो ये सिर्फ बाइस शर्मिंदगी नहीं बल्कि खतरे की घंटी भी हो सकते हैं। डकार क्यों आते हैं, इसकी वजूहात क्या हैं, इसकी होम्योपैथिक अद्वियात क्या हैं, मेरी क्लिनिकल प्रैक्टिस क्या है और बगैर दवा के भी बदबूदार डकारों से किस तरह छुटकारा मुमकिन है। मैं हूं होम्योपैथिक डॉक्टर मोहम्मद अकील सैफी, जर्मन होम्योपैथिक स्टोर एंड क्लिनिक गखड़ मंडी गुजरांवाला। जब हमारे मैदे के अंदर अज़ाफ़ी गैस जमा होना शुरू हो जाती है तो वो डकारों की सूरत में खारिज होती है, लेकिन बदबूदार डकार जो हैं ये किसी बड़ी बीमारी की तरफ इशारा या उसकी अलामत भी हो सकते हैं। बदबूदार डकार आने की वजूहात क्या हैं? एक बड़ी वजह जो है वो आम हाजमा की खराबी भी हो सकती है, यानी आपने कोई ओवर ईटिंग की है, कोई बाजारी खाने खाए हैं या कोई बासी चीज खा ली है, उसकी वजह से भी बदबूदार डकार आ सकते हैं। या आपको गैस्ट्रिक अल्सर का मसला है या ड्यूडिनम अल्सर का मसला है या एच पेलोरी है, तो उसकी वजह से भी बदबूदार डकार आ सकते हैं। या सेलिक डिजीज है या लैक्टोज इंटॉलरेंस है, एसिड रिफ्लेक्स का मसला है, तो उसकी वजह से भी बदबूदार डकार आ सकते हैं। या आपके जिस्म के अंदर, आपके मैदे के अंदर सल्फर की मिकदार जो है वो बहुत ज्यादा है। सल्फर की मिकदार अगर जिस्म के अंदर या मैदे के अंदर ज्यादा हो तो उसकी वजह से भी बदबूदार डकार आते हैं। या मैदे और आंतों में ऐसे बैक्टीरिया जो गलन सड़न पैदा करते हैं, जो ग़िज़ा को सड़न पैदा करते हैं, ग़िज़ा को खराब करते हैं, उन बैक्टीरिया की मौजूदगी की वजह से भी आपके बदबूदार डकार जो है वो आ सकते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आपके मैदे और आंतों में टाइफाइड के बैक्टीरिया हैं तो टाइफाइड का बैक्टीरिया भी जो है वो ग़िज़ा को खराब करता है, साड़ देता है, सड़न पैदा करता है। उसकी वजह से भी आपको जो है वो बदबूदार डकार जो है वो आ सकते हैं। बदबूदार डकार आने की होम्योपैथिक अद्वियात क्या हैं? मेरी क्लिनिकल प्रैक्टिस क्या है? मेरे पास जब इस तरह के पेशेंट आते हैं तो मैं सबसे पहले अस्साफोटिडा, बदबूदार डकारों के लिए अस्साफोटिडा 200 पोटेंसी में देता हूँ। आप जानते हैं कि अस्साफोटिडा जो है मेडिसिन, जो होम्योपैथिक मेडिसिन है, ये हींग से तैयार की जाती है। हींग बहुत बदबूदार होती है और जब इससे होम्योपैथिक दवा तैयार की जाती है तो वो उसी बदबू को खत्म करती है, यानी ये जिस्म की बदबू को खत्म करती है। अस्साफोटिडा 200 में 5-5 कतरे सुबह दोपहर शाम चंद दिन के इस्तेमाल से बदबूदार डकार जो है वो खत्म हो जाते हैं। इसके बाद आता है नंबर कार्बोविज का। कार्बोविज जो है वो कोयले से बनती है। कोयले के अंदर गैस जो है वो बहुत ज्यादा होती है, कार्बन डाइऑक्साइड की मिकदार जो है वो बहुत ज्यादा होती है। इस वजह से कोयला जो है वो, क्योंकि उसके अंदर गैसें होती हैं, कोयले से जब ये होम्योपैथिक दवा तैयार की जाती है तो ये जिस्म की गैसों को खत्म करती है, बदबूदार डकारों को खत्म करती है, गलने सड़ने वाले बैक्टीरिया को कार्बोविज जो है वो खत्म करती है। कार्बोविज 200 के 5-5 कतरे सुबह दोपहर शाम के चंद दिन के इस्तेमाल से बदबूदार डकार जो है वो ठीक हो सकते हैं। और कार्बोविज की एक बड़ी लामत है कि डकार आने से वक्ती सुकून मरीज को मिलता है, तो कार्बोविज वहां पर इस्तेमाल करें, बेहतरीन है। 5-5 कतरे सुबह दोपहर शाम थोड़े से पानी में इस्तेमाल करें। इसके बाद नंबर आता है अर्जेंटम नाइट्रियम का। अगर किसी को गैस्ट्रिक अल्सर का मसला है, एच पेलोरी है या ड्यूडेनम अल्सर का मसला है और उसको बुलंद बांग बड़े डकार आते हैं, इतने बड़े डकार आते हैं, अगर वो डकार, जब उसको डकार आता है तो दूसरे कमरे तक आवाज जाती है, तो अर्जेंटम नाइट्रिकम जो है वो उसके लिए बेहतरीन है। अर्जेंटम नाइट्रिकम 200 पावर में 5-5 कतरे सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करने से बदबूदार और बड़े बुलंद बांग जो डकार हैं वो खत्म हो जाती हैं। चौथी जो दवा है वो है लाइकोपोडियम। लाइकोपोडियम उन मरीजों के लिए बेहतरीन है जो थोड़ी सी, जिनको भूख तो बहुत ज्यादा लगती है लेकिन थोड़ी सी ग़िज़ा खाने से ही उनका पेट जो है वो पुर हो जाता है, उनको अफारा हो जाता है और वो ज्यादा खा नहीं सकते और उनको बदबूदार डकारें आना शुरू हो जाती हैं, तो उनके लिए लाइकोपोडियम जो है वो 200 पावर में बेहतरीन है। वो लाइकोपोडियम 200 के 5-5 कतरे सुबह दोपहर शाम थोड़े से पानी में इस्तेमाल करें। या वो लोग जो बाजारी खाने खाते हैं, ओवर ईटिंग करते हैं, बाजारी खाने खाते हैं, ये शराब इस्तेमाल करते हैं, मिर्च मसाले वाली ग़िज़ाएं इस्तेमाल करते हैं, होटलिंग बहुत ज्यादा करते हैं, तो उनके लिए नक्स व मिका बेहतरीन है। नक्स व मिका 30 पावर या 200 पावर में 5-5 कतरे सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करने से बदबूदार डकार जो है वो खत्म हो जाएंगे। इसके अलावा आप बगैर दवा के भी बदबूदार डकारों से छुटकारा पा सकते हैं। वो क्या है? देखिए, सुन्नत नबवी है, सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि भूख रख कर खाओ और भूख लगे तो खाओ। ठीक है, भूख लगे तो खाओ और भूख रख कर खाओ। इसका मतलब है कि आप कम खाएं, आप ओवर ईटिंग ना करें। ठीक है, भूख रख कर खाएं और दूसरी चीज फाका करें। ठीक है, फाका करें, आप दोपहर को खाना छोड़ दें।
दोपहर को अगर बहुत ज्यादा भूख लगती है तो चंद बिस्किट खा लें, सलाद खा लें, थोड़ा सा फ्रूट खा लें। सुबह और शाम को 2 टाइम खाना खाएं, दोपहर का खाना छोड़ दें। इससे क्या होगा, खाली मैदा होने से आपके जो है वो मैदे के अंदर जो बैक्टीरियाज हैं और मैदे की सफाई होगी, बैक्टीरियाज जो है वो बगैर मेडिसिन के ही खत्म होंगे और मैदा जो है वो साफ हो जाएगा और बदबूदार डकारें जो है वो खत्म हो जाएंगी। अगर आपको मैदे के अंदर दर्दों का मसला है और आपको पेट के अंदर दर्द रहती है और आपका वजन भी कम हो रहा है और आपको कोई और ज़हनी डिप्रेशन भी है, तो आप अपने करीबी किसी डॉक्टर से मशवरा करें, क्योंकि हो सकता है आपको एच पिलोरी हो या आपको ड्यूटेनल अल्सर हो या आपको सेलिक डिजीज हो या आपको लैक्टोज इंटॉलरेंस का मसला हो या कोई भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है, कोई और बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, मैदे या आंतों का कैंसर भी हो सकता है। तो आप अपने करीबी डॉक्टर से रब्ता करें और अपनी अलामात के मुताबिक जो है वो दवा को तजवीज़ कराएं। ये थी आज की वीडियो। खुश रहें और सेहतमंद रहें। भाई वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट्स अपनी राय जरूर दीजिएगा। अपनी दुआ में याद रखिएगा। होम्योपैथिक डॉक्टर मोहम्मद अकील सैफी।